ओह नो, ये क्या हो गया? हेलीकॉप्टर का एक्सीडेंट हो गया और दो स्पाइडरमैन भी घायल हो गए। अरे ये वाला स्पाइडरमैन तो बहुत ही ज्यादा पावरफुल है, लगता है इसको कुछ भी नहीं हुआ है। देखते हैं क्या ये इसकी हेल्प कर पाएगा या नहीं। चलो, अरे जा तो रहा है ये दूसरे स्पाइडरमैन के पास, देखते हैं हेल्प करता है या नहीं। अरे यार, ये क्या हो गया? इसका तो पैर फिसल गया। ओह नो यार, अब इनकी हेल्प कौन करेगा? देखते हैं इनकी हेल्प कौन करता है। अरे ये सामने से कौन आ रही है? अरे ये तो लड़की है, कोई स्कूटर लेकर आ रही है। देखते हैं इसकी हेल्प कर पाती है या नहीं। अरे यार, ये तो खुद गुड़क गई। अरे हो गई ये सीधी। ये लो भाई साहब, इसने तो सीधा ही गाड़ी कुदा दी। अब इसको खुद को हेल्प की जरूरत है। ओ ये कौन आ रहा है? ओ भाई साहब, हाथ सीधा करके कहाँ चले आ रहे हो? ओ रुक जा भाई, ओ रुक जा। अरे लो यार, ये भी गिर गया। ये गड्ढा किसी को दिख ही नहीं रहा भाई। सब लोग अंधे हो गए हो क्या यार? अब इनकी हेल्प कौन करेगा? ओ वाह, जेसीबी आ रही है। मुझे लगता है ये इनकी हेल्प कर देगी, क्योंकि जेसीबी बहुत ही ज्यादा पावरफुल होती है। अरे हाँ, ये रुक भी गई। ओ ये इनकी हेल्प करेगी लग रहा है मुझे। बच्चों, आपको क्या लगता है ये इनकी हेल्प करेगी या नहीं? चलो देखते हैं ये इनकी हेल्प करती है या नहीं। मुझे तो लगता है ये इनकी हेल्प जरूर करेगी। ये देखो, ड्राइवर ने जेसीबी को पीछे की तरफ मोड़ लिया है। देखते ये इनको बचा पाते हैं या नहीं। हाँ भाई साहब, पीछे आने दो आने दो आने दो। बस अब इसको किसी रस्सी की जरूरत है। चलो इनको रस्सी ला कर देते हैं, फिर ये उस रस्सी से बाहर निकालेंगे। वाह, क्या गई हमारी रस्सी। चलो इसको बांधते हैं और पहले निकालते हैं स्कूटर को। जल्दी जल्दी बांधते हैं। ओके रेडी, हमने इसको बांध दिया है। चलो अब जेसीबी से इसको खींचते हैं। देखते हैं जेसीबी इसको बाहर निकाल पाती है या नहीं। अगर जेसीबी पावरफुल होगी तो इसको बाहर निकाल देगी, और अगर जेसीबी में कुछ पावर ही नहीं होगा तो नहीं निकाल पाएगी। तो चलते हैं, जेसीबी को चलाते हैं। ओ ये क्या? ओ स्कूटर तो नीचे गिर रहा है, लेकिन जेसीबी तो हमारी बहुत ही ज्यादा पावरफुल है। लगता है ये निकाल देगी। ओ निकाल दिया। ओ वाह, निकल गया ये। वेरी नाइस। वाह, तालियां बजाओ सबके सब बच्चों। चलो अब दूसरी वाली गाड़ी को निकालते हैं। और दूसरी वाली है अंधी लड़की, इसको बिल्कुल भी कुछ नहीं दिखता। चलो इसको भी बाहर निकाल लेते हैं। ड्राइवर, जेसीबी को पूरी फुल पावर के साथ आगे बढ़ाओ। ओ वाह, इसने तो इसको एक बार में ही निकाल लिया। वेरी नाइस। जेसीबी हमारी बहुत ही ज्यादा पावरफुल है, ये बात तो हमको माननी पड़ेगी। ये लो, अंधी लड़की भी निकल गई। अंधी लड़की अब निकल जाओ तुम यहाँ से, बिल्कुल तुम्हें चलाने की तमीज नहीं, इधर उधर कहीं भी कुदा देती हो तुम। चलो अब और लोगों को भी निकालते हैं, नहीं तो वो मर ही जाएंगे। इनसे तो बाद में बातें करेंगे। तो अब किसको निकालते हैं? अब निकालते हैं हेलीकॉप्टर को। देखते हैं अब हेलीकॉप्टर को जेसीबी निकाल पाती है या नहीं, क्योंकि हेलीकॉप्टर भी बहुत ज्यादा पावरफुल होता है। तो हमने हेलीकॉप्टर को बांध के रेडी रख लिया है। चलो खींचते हैं, पूरा दम लगाते हैं। देखते हैं जेसीबी खींच पाती है या नहीं। वो जेसीबी ने पूरा दम लगा दिया है। देखते हैं खींच पाती है नहीं। जेसीबी पूरा आगे से उठ चुकी है, लेकिन फिर भी इसने हेलीकॉप्टर को बाहर निकाल लिया है। वाह, वेरी नाइस। हमारी जेसीबी तो बहुत ही ज्यादा पावरफुल है। ये देखो, इसने तो हेलीकॉप्टर को भी निकाल लिया। हेलीकॉप्टर तो बहुत ज्यादा पावरफुल होता है। चलो अब इन दो बेचारे स्पाइडरमैन्स को भी निकाल लेते हैं। अब ये दो ही बचे हैं, बाकी सबको तो हमने निकाल लिया है। चलो अब इनको भी निकालते हैं। जेसीबी को वापस लाते हैं। ये आ गई हमारी जेसीबी, और इनको अब बाहर निकालते हैं। कैसे निकाले यार इनको बाहर? दिमाग लगाना पड़ेगा कुछ तो। कैसे निकाले? ओ पीछे के बकेट से निकालते हैं, देखते हैं निकल पाते हैं या नहीं। बिल्कुल बकेट के अंदर भर लेंगे और इसको बाहर फेंक देंगे। ये गया बकेट के अंदर, और अब निकल जाए येलो वाले स्पाइडरमैन बाहर। सस्ता स्पाइडरमैन है यार ये तो, बिल्कुल भी सस्ता वाला। ये लो भाई साहब, हमने तो इनको भी बचा लिया है। वाह, वेरी नाइस। चलो अब ग्रीन वाले को बचाते हैं, क्योंकि वो अकेला ही बचा है सिर्फ। ड्राइवर साहब, जेसीबी को वापस लेकर आओ, और जैसे येलो वाले स्पाइडरमैन को बाहर निकाला था वैसे ही इस भाई साहब को निकाल दो। ये दोनों बिल्कुल सस्ते वाले स्पाइडरमैन है। ओ इसको भी निकाल रहे हैं। टांग पकड़ ली, टांग पकड़ के खींच लिया, और ये पूरा बाहर आ गया। ओ आजा आजा भाई आजा। अरे इतने नखरे मत कर यार, आजा। ये वापस जा रहा है, फिर आ रहा है, फिर जा रहा है, फिर आ रहा है। क्या लग रहा है यार ये? ओ वाह, फाइनली हम कह सकते हैं कि हमने सबको बचा लिया है। लेकिन यार यहाँ पर एक शैतान बच्चा बैठा था, वो था ये सारे नज़ारों का बड़े मजे से आनंद ले रहा था, लेकिन इसने किसी की भी हेल्प नहीं की। लेकिन बच्चों, आपको ऐसा नहीं करना है। आपको जो भी कोई हेल्प के लिए मदद मांगे आपसे, आपको उसकी हेल्प करनी है। जैसे आज हमने इस गड्ढे के अंदर से
सारे लोगों को बचाया है। वाह, ओ ये कौन आ रहा है? हाथी दादा, अरे आप गिरोगे क्या इधर? ओ हाथी दादा कहाँ रहे हो? ओ वाह, फिर से जेसीबी आ गई और जेसीबी ने हाथी दादा को और बचा लिया है। वेरी नाइस, जेसीबी ने आज बहुत लोगों की हेल्प किया। अरे हाथी दादा इधर जाओ यार, इधर गिरोगे क्या इस गड्ढे के अंदर? पहले ही बहुत सारे लोग गिर गए थे, सबको बड़ी मुसीबत से बचाया हमने और एक आप फिर से आ गए हो। चलो आप यहाँ से चले जाओ हाथी दादा। हाथी दादा जाओ यार यहाँ से। ये हुई ना बात हाथी दादा, एक बार कहते ही वापस निकल लिए। बहुत ही बढ़िया। अरे हम तो भूल ही गए, हमने सबको बचा तो लिया है लेकिन वहाँ से हॉस्पिटल तो किसी को पहुँचाया ही नहीं। अगर हम उनको हॉस्पिटल ही नहीं लेकर जाएंगे तो वो बचेंगे कैसे? चलो जल्दी से इस ट्रक के अंदर सबको रखते हैं और सबको हॉस्पिटल लेकर जाते हैं। चलो जल्दी जल्दी से ट्रक के अंदर सबको बिठा देते हैं ताकि ये जल्दी से जल्दी हॉस्पिटल पहुंच पाए और बच जाए। ये देखो भाई साहब, सबके सब ठुसड़ गए हैं, लास्ट में बचे हैं स्पाइडरमैन और स्पाइडरमैन भी अब बैठ गए, अब कोई भी नहीं बचा। चलो इनको हॉस्पिटल लेकर चलते हैं। चलो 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 चलो, पीछे आ जाओ ट्रक दादा। इनको जल्दी से हॉस्पिटल भी तो पहुंचाना है, तो जल्दी से फुल स्पीड में हमारे ट्रक को भगाते हैं और हॉस्पिटल पहुंचाते हैं। अब यहाँ से तो ये खुद ही चले जाएंगे। तो बच्चों, आज इस जेसीबी ने सबकी हेल्प की जो कि इस गड्ढे के अंदर गिर चुके थे। ऐसे ही आपको भी हेल्प करनी है। अगर किसी को हेल्प की जरूरत हो तो बच्चों, आपको आज का ये वीडियो कैसा लगा? अगर अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना और वीडियो को लाइक। चलो मैं चलता हूँ, बाय।